गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, वेलकम टू अवर चैनल क्विक स्टडी। आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अगर आपको हमारी सीरीज़ पसंद आती है तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। पहला क्वेश्चन है, अवध राज्य का संस्थापक कौन था? ये था सादत खां। सादत खां। अवध राज्य जो था वो अंग्रेजों और मराठा राज्यों के बीच में था। यह पश्चिम से कन्नौज में और पूर्व में कर्मनाशा नदी तक फैला हुआ था। इसे बफर राज्य के रूप में भी जाना जाता था। अवध राज्य ने अंग्रेजी साम्राज्य के पोषण में सहायक की भूमिका निभाई थी। अवध के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक कौन था? शहादत खां, या इसे एक और नाम से जानते हैं बुरहानु मुल्क। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? टीपू सुल्तान था मैसूर का शासक। मैसूर का शेर भी टीपू सुल्तान को कहा जाता था। 20 नवंबर 1750 में जन्मे टीपू सुल्तान का पूरा नाम फतेह अली खान साहब था, जो अपने पिता हैदर अली की मृत्यु के बाद 1782 में मैसूर की राजगद्दी पे बैठा था। तथाकथित कालकोठरी दुर्घटना किस बात का उल्लेख करती है? ये करती है कि जब 123 अंग्रेजों को एक छोटे से कमरे में तथाकथित कैद कारण स्वरूप उनकी मृत्यु हो गई थी, जिसको क्या बोला जाता है? ब्लैक होल त्रासदी भी बोला जाता है। कालकोठरी की घटना पश्चिम बंगाल में 20 जून 1756 को घटित हुई थी, जिसमें 123 अंग्रेजों को एक कमरे में बंद करके उन्हें भूख से ही मार दिया गया था। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। इसको ब्लैक होल त्रासदी भी बोला जाता है उस समय की। ब्लैक होल त्रासदी कहाँ घटी थी? ये घटी थी कलकत्ता में। अभी मैंने आपको बताया पश्चिम बंगाल। 1757 में प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला के साथ किसने विश्वासघात किया था? ये किया था मीर जाफर ने। 23 जून 1757 को प्लासी के युद्ध में सिराजुद्दौला के साथ मीर जाफर ने विश्वासघात किया था। इस युद्ध में मीर जाफर नवाब का सेना नायक था। इस युद्ध के बाद कंपनी को 24 परगने की जमींदारी भी प्राप्त हुई थी। लोकसभा अथवा विधानसभा के किसी भी चुनाव में प्रत्याशी की जमानत राशि कब जब्त कर ली जाती है? यदि वह कुल मतदान के 1/6 मत भी प्राप्त नहीं कर पाता, यानी कि ऑप्शन नंबर 4। संसद के चुनावों में मत देने का अधिकार किसका है? कैसा अधिकारी है? कानूनी अधिकार। किस दल ने 2 वर्षों के समय में 2 प्रधानमंत्री दिए थे? ये दिए थे जनता दल। 11वीं लोकसभा में HD देवगौड़ा जो थे, कब से? 1 जून 1996 से 21 अप्रैल 1997 तक। कितने कुल? 324 डेज थे। तथा दूसरे थे इंद्र कुमार गुजराल, या जिन्हें हम IK गुजराल भी बोलते हैं। 21 अप्रैल 1997 से 19 मार्च 1998। ये थे कुल 332 दिन। और ये किसने दिए थे? जनता दल और यूनाइटेड फ्रंट। तो आंसर है जनता दल ने। अक्टूबर नवंबर 2005 में हुए आम चुनाव में बिहार के विधानसभा में सबसे अधिक सीटें निम्नलिखित में से किस पंजीकृत राजनीतिक दल को मिली थी? ये मिली थी भारतीय जनता पार्टी को। क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा संसदीय चुनाव क्षेत्र सबसे बड़ा है? ये है लद्दाख जम्मू कश्मीर। अपातमी कहाँ की मुख्य जनजाति समूह है? यह अरुणाचल प्रदेश की। अपातनी जनजातीय मुख्यतः अरुणाचल प्रदेश के लोअर सुबनसिरी जिले के जाइरो घाटी में संकेंद्रित है। इस जाति की कुल जनसंख्या लगभग 60,000 है। कहाँ पे स्थित है ये? लोअर सुबनसिरी जिले के जाइरो घाटी। भारत में अंतर्राष्ट्रीय सुनामी चेतावनी प्रणाली को कब अपनाया गया था? ये अपनाया गया था 2006 में। निम्नलिखित में से कौन एकाधिकार का एक
उदाहरण है? ये है भारतीय रेलवे। भारतीय रेलवे एक अधिकार का एक उदाहरण है क्योंकि देश में कोई दूसरी संस्था या एजेंसी नहीं है जो रेलवे सेवा प्रदान करती हो। भारत का उपग्रह प्रमोशन केंद्र कहाँ स्थित है? ये है श्रीहरिकोटा, जो कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। आर्कटिक में अनुसंधान करने के लिए भारत सरकार द्वारा स्थापित अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? यह है दक्षिणी गंगोत्री। यह अंटार्कटिक में भारत का पहला अनुसंधान केंद्र है जिसकी स्थापना कब हुई थी? 1983 से 1984 के बीच में हुई थी। और इस क्षेत्र में भारत के अन्य अनुसंधान कौन से हैं? मैत्री व भारती, दो भी और जो है, आप ये भी ध्यान रखिएगा। पश्चिमी यूरोप का तापमान बढ़ाने के लिए कौन सी धारा उत्तरदायी होती है? गल्फ स्ट्रीम। गर्म धाराएं जब ठंडे भाग में पहुंचती हैं तो वहां का तापमान कम नहीं होने देती तथा सर्दियों में उन्हें अपेक्षाकृत गर्म कर देती हैं। उत्तर पश्चिम यूरोप के तटीय क्षेत्र देशों की आदर्श जलवायु के लिए गल्फ स्ट्रीम का बड़ा भाग उत्तरी अटलांटिक प्रवाह है। निम्नलिखित में से कौन सी महासागरीय धारा अटलांटिक महासागर में नहीं पाई जाती है? पाई जाती है पीरू। प्रशांत महासागर में दक्षिण अमेरिका के पश्चिमी तट के सहारे दक्षिण से उत्तरी दिशा में प्रभावित होने वाली ठंडी धारा को पीरू धारा या हमवोल्ट की धारा कहते हैं। और जो बाकी की है हमारी गल्फ स्ट्रीम, ब्राजील केनारी, ये सब अटलांटिक महासागर में प्रवाहित होने वाली धाराएं। और पीरू धारा कहाँ की है? प्रशांत महासागर की। सरगासो समुद्र किस महासागर में स्थित है? ये है अटलांटिक महासागर में। मोंगला पतन किस राज्य में स्थित है? यह है बांग्लादेश। बांग्लादेश के दक्षिण पश्चिम में बागेरहाट जिले में स्थित प्रमुख पतन कौन सा है? मोंगला। निम्नलिखित में से कौन सा नवीनतम भूवैज्ञानिकी युग है? भूवैज्ञानिकी युग है, यह है क्रिटेशियस युग। क्रिटेशियस युग का टाइम है 145 से 66 मिलियन वर्ष पहले। वायु को संतृप्त कब माना जाता है? वायु को संतृप्त तब माना जाता है जब इसमें जल वाष्प का अंश सबसे ज्यादा हो। ऑप्शन नंबर 2। पक्षियों को बहुत ऊंचाई पर उड़ते समय सांस की परेशानी क्यों नहीं महसूस होती? उनमें अतिरिक्त वायु कोश होते हैं इसलिए। निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्षेपास्त्र भूमि से वायु में जाने वाला प्रक्षेपास्त्र है? यह है त्रिशूल। त्रिशूल भारत की एकीकृत निर्देशित प्रक्षेपास्त्र विकास कार्यक्रम के तहत इसे विकसित किया गया था और ये हवा में मार करने वाली मिसाइल है। इसकी रेंज कितनी है? लगभग 9 किलोमीटर। तथा भारत ने फरवरी 2008 में आधिकारिक रूप से त्रिशूल मिसाइल परियोजना को बंद कर दिया था। 2G स्पेक्ट्रम में प्रयुक्त G अक्षर का क्या अर्थ है? किसको घोषित करता है, मतलब क्या दर्शाता है? ये करता है जनरेशन को। अभी हाल ही में यूपी में लोअर PCS का एग्जाम हुआ था जिसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि जो हम 3G 4G 5G यूज करते हैं इसमें G का अर्थ क्या होता है? G का अर्थ होता है इसमें जनरेशन। सौर प्रणाली की खोज किसने की थी? ये की थी केपलर ने। ग्रहों के नियम किसने दिए थे? केपलर ने दिए थे। प्रदूषक के रूप में फिनोलेक्स को गंदे पानी में किसका प्रयोग करके निकाला जा सकता है? ये निकाला जाता है आयन विनिमय रेजिन तकनीक से। अत्यधिक प्रदूषणकारी उद्योग किस कोटि में आते हैं? ये रखे जाते हैं लाल कोटि में, रेड। वायु में हाइड्रोजन जब जलने लगती है तब पैदा क्या करती है? ये पैदा करती है जल। आग बुझाने के लिए प्रयुक्त गैस कार्बन डाइऑक्साइड और जलने के लिए ऑक्सीजन।
ओजोन छिद्र के लिए कौन सा प्रदूषक जिम्मेदार है? ये है CFC, क्लोरोफ्लोरो कार्बन।